बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो किसान भाइयों के लिए और ख़ुसूसन जो पंजाब के किसान भाई हैं और जिन्होंने लेज़र लैंड लेवलर के लिए या फ्री ट्रैक्टर के लिए जो है अप्लाई किया हुआ है, तो उसकी कुरानंदाज़ी की डेट आ चुकी है। तो इसमें आगे दो मज़ीद और खुशखबरियाँ भी हैं, तो उन पर चलने से पहले सबसे पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि मैं इस किस्म की वीडियो किसान दोस्त स्कीमें हों या इनके नताइज हों आपके लिए गाए बगाए अपने चैनल के तवसत से अपलोड करता रहता हूं। तो आगे चलते हैं कि जिन भाइयों ने इसमें दूसरी खुशखबरी ये है कि जिन भाइयों ने जो है फ्री लैंड लेवलर के लिए अप्लाई किया हुआ था तो उनको भी फ्री ट्रैक्टर मिलने जा रहा है। और वो क्यों मिलने जा रहा है? क्योंकि ट्रैक्टर के लिए जिन्होंने अप्लाई किया था वो दरख्वास्तें जो है वो कम पड़ गई हैं, और इस वजह से उन तमाम को ट्रैक्टर की कुरानंदाज़ी में शामिल किया जा रहा है फ़िलहाल की मालूमात के मुताबिक। तो ट्रैक्टर कौन सा मिल रहा है आपको? जो ट्रैक्टर मेरी मालूमात के मुताबिक जो है 75 से 85 हार्स पावर का ट्रैक्टर जो है दिए जा रहे हैं। और अगर कीमत के लिहाज से बात करें तो इसकी जो कीमत है कम से कम 47 लाख और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 55 लाख तक जो है इनकी कीमत जो है ये इनकी कीमत है। तो जिस तरह के मैंने बताया था कि तीन खुशखबरियाँ हैं, तो तीसरी खुशखबरी ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो है किसानों के लिए सुपर सीडर जो मशीन है उस 60% डिस्काउंट पे जो है किसानों के लिए ये स्कीम भी लॉन्च कर दी है। तो इसके बारे में भी मैं आपको मालूमात देता हूँ कि सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि इसकी कोई जो है ऑनलाइन वेबसाइट या कोई एप्लीकेशन वगैरह नहीं है। इसको अप्लाई करने के लिए मैं अपना कमेंट्स में जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दे देता हूँ, तो आपने मेरे साथ रब्ता कर लेना है। और जो है या आप ख़ुद अगर चेक करना चाहें तो आपने महकमा ज़राअत की वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पे जो है इस फार्म को आपने डाउनलोड करना है और इसको फिल करके, इंतहाई आसान फार्म है, तो उसको फिल करके आपने और अपने नंबरदार जो गांव में है या चक में जो भी नंबरदार है उसके से तस्दीक करा के, साइन करा के, अटेस्टेड करा के, तो आपने जो है आपाशी के दफ्तर में जो है जमा करा देना है। तो इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी कीमत जो है बहुत ही कम है, यानी कि 1 लाख की अगर चीज़ है तो आपको वो ये सुपर सीडर जो है टोटली 40,000 में मिल रहा है। 60% इसमें जो है डिस्काउंट है। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। आपका बहुत शुक्रिया।